हर माँ सोचती है कि खांसी ठीक करने के लिए अपने बच्चे को सिरप दे दें, लेकिन क्या हो अगर वही सिरप उसकी सांसें छीन ले तो। एक सिरप जिसने कई मासूम जिंदगियां छीन ली। राजस्थान और मध्य प्रदेश में बच्चों की मौतें हुई और वजह बनी कोल्ड रिफ नाम की कफ सिरप, जिसमें मिला जहरीला केमिकल डाई एथिलीन ग्लाइकोल यानी DEG। सोचो, जिस दवा पर भरोसा किया वही जहर बन गई। कौन देखेगा इन कंपनियों को? किसकी जिम्मेदारी है इन मासूम जानों की? अब वक्त है जागने का। कोई भी सिरप देने से पहले डॉक्टर से पूछो, बोतल पर नाम पढ़ो, ब्रांड पहचानो और शक हो तो तुरंत रिपोर्ट करो। जागरूक बनो, दूसरों को बताओ ताकि अगला शिकार कोई मासूम ना बने।